हाँ जी, कैसा लगा? एकदम बढ़िया। मैं ऐसा करती थी तो अभी दर्द हो रहा था, बिल्कुल दर्द नहीं हो रहा? इतना ही बाकी था। बाकी 80% पूरा, 90% पूरा बैठ ही गया था 2 दिन की ट्रीटमेंट से। आज का तीसरा ट्रीटमेंट है और अभी ये भी मुझे अभी तो फिलहाल एकदम ओके लग रहा है? हाँ, नहीं तो मैं ऐसा कर रही थी इधर। अच्छा। तो कैसा अभी ट्रीटमेंट दिया आपको, तो उससे मतलब कैसा आप? बहुत मैंने इतनी सारी प्रेशर पे हुआ, मैंने मालिश कुट ली तो 5 दिन की, पर 5 दिन में मुझे 2.5% आराम नहीं, उल्टा मुझे ज़्यादा दर्द होता था। मैंने उस दिन भी आपको वही बोला। तो उसी दिन मुझे पहले दिन ऐसा लग रहा था, उस वक्त मैं 95% ठीक हो गई, और दूसरे दिन फिर से मुझे थोड़ा सा दर्द है, क्योंकि मैंने एक्सरसाइज बहुत की है। अभी आपको पता है क्या है कि एक तो आगे नहीं झुकना है और आइस पैक की मसाज लेनी है थोड़ा दिन, और फिर सही हो जाओगे आप 90। और एक्सरसाइज जो मैं बताऊंगा वो अभी नेक्स्ट वीडियो में अपलोड करने वाले हैं, तो आपको मैं बता दूंगा कि ये एक्सरसाइज करनी है। आप ये चैनल को देखिए और उसमें वीडियो को आप लाइक और सब्सक्राइब करिए। देखिए हम यहाँ बहुत अच्छा लगा है, बहुत लोगों को भी फैलाना है। बिल्कुल। ठीक है, मैं तो बोल रही हूँ ना कि आप मेरे क्लिनिक में आओ, मैं एक छोटा सा शिविर अरेंज करूँगी। हाँ, हाँ। और सारे ऑर्थोपेडिक पेशेंट को बुलाऊंगी। ठीक है, आने के कष्ट करेंगे हम बिल्कुल। आपने जैसी आज्ञा रखी है वो हम पूर्ण करेंगे। देखिए, हम यहाँ एक आयरोप्रैक्टर देते हैं लोगों को, और लोगों का कष्ट और दर्द दूर करते हैं। और मेरे हिसाब से कि एडजस्टमेंट ऑफ बोन्स ही है मेन बॉडी के अंदर, वो परफेक्ट हो जाए तो हमारी बॉडी का पेन ख़त्म हो जाता है। तो आप जुड़ सकते हैं हमारे साथ यूट्यूब पे और अच्छे से। इंस्टेंट का ज़माना है, इंस्टेंट ट्रीटमेंट। हाँ, ट्रीटमेंट। हाँ, इंस्टेंट ट्रीटमेंट इज कायरो ट्रीटमेंट, और इंस्टेंट पेन रिलीफ है। 3 सीटिंग में पूरा पेन खत्म। आप देख सकते हैं। और हम यहाँ स्वामी रामदेव जी के सानिध्य में, यहाँ योगग्राम के अंदर यहाँ सेवाएं दे रहे हैं और लोगों का कष्ट हर रहे हैं। तो आप भी ले सकते हैं सेवाएं और हमसे जुड़ सकते हैं। ठीक है जी, जय हिंद, जय भारत। डॉक्टर कविता जी का ट्रीटमेंट कर रहे हैं आज हम, और इनके काफ़ी प्रॉब्लम्स थी बैक में, तो इन्होंने बताया कि काफ़ी फ़र्क पड़ा है। लेकिन यहाँ पेन बता रही हैं, यहाँ ये L5 में तो थोड़ा सा पेन हो गया होगा। इन्होंने मूवमेंट करा होगा इसलिए थोड़ा हो गया होगा, लेकिन आप मूवमेंट थोड़ा कम रखो, ठीक है जी। और आप घर जाओगे ना तो आगे नहीं झुकना एक तो, और आइस पैक मसाज लेनी है, ठीक है। आइस पैक मसाज। ये हम मसल्स को रिलैक्स करते हैं, मसल्स बोन्स के साथ अटैच होती है ना, तो रिलैक्स करते हैं। कोई नहीं करेंगे। बस गर्दन रख लो, सांस लो, सांस छोड़ो, रिलैक्स छोड़नी है गर्दन को। सांस लो, छोड़ो, रिलैक्स छोड़ो ना गर्दन को, टाइट क्यों कर रहे हो माता जी। सांस लो, छोड़ो, टाइट कर रखिए गर्दन। चलिए, कोई नहीं। सांस लो, छोड़ो, सांस लो, छोड़ो, सांस लो, छोड़ो। आ जाओ इधर, लेटे जाओ। इधर आओ, ठीक, टेढ़े पूरा जाओ, बस बस। हाथ में ऐसे सांस लो, छोड़ो, ये मोड़ना है, ये सीधा करना है। आगे आओ थोड़ा और, बस। सांस लो, छोड़ो, रिलैक्स छोड़ो इसको, शोल्डर को, इस शोल्डर को रिलैक्स करो, छोड़ो।
सीधा ले लो। रिलैक्स छोड़ो, रिलैक्स, बॉडी बिल्कुल रिलैक्स, हाथ ऊपर की तरफ, हथेली सांस लो, छोड़ो, सांस लो, छोड़ो, गर्दन का उल्टा, सांस लो, छोड़ो, रिलैक्स, छोड़ दी गर्दन, बिल्कुल हाँ। बिल्कुल रिलैक्स, बिल्कुल रिलैक्स, रिलैक्स नहीं छोड़ पा एक रहे। मिनट। हाँ अब छोड़ो। सांस लो, छोड़ो, सांस लो, छोड़ो, बैठो। आज मैडम आनंद ही आ गया का सही। आई मिनट। यहाँ तो पता ही नहीं था दर्द है, यहाँ मुझे पता ही नहीं था दर्द है। रिलैक्स, रिलैक्स, छोड़ो ना, पूरा ढीला, ढीला नहीं छोड़ रहे अभी। आ चल गया है, देख के आओ, बताओ, पॉज कर दो।